हेलो एवरीवन। तो आज के वीडियो हम लोग थर्ड लेयर सीखेंगे और थर्ड लेयर बिल्कुल भी आसान है। इसमें कुल 4 एल्गोरिथम है और 4 एल्गोरिथम यदि आप लोगों ने याद कर लिया तो ये वीडियो आपके लिए बिल्कुल ही मक्खन होने वाला है। अगर आप लोगों ने मेरे रोटेशन वाले वीडियो को देखा है तो आप लोग इस क्यूब को ईजिली सॉल्व कर लेंगे। अगर आप लोग नहीं देखे हैं तो नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक है, जाकर देख लीजिए। तो वीडियो को शुरू करने से पहले मैं आपको एक रोटेशन बता देता हूँ जो आपको याद रखना। हम लोग क्या इसको एफ जानते हैं और इसको एफ प्राइम, एफ प्राइम। लेकिन हम जब डबल लेयर को नीचे करेंगे तो इसको स्मॉल एफ बोलते हैं और जब ऊपर करेंगे तो स्मॉल एफ प्राइम। स्मॉल एफ प्राइम बोलिए या एफ डैश बोल दीजिए, जैसे एफ डैश। बस आपको यही याद रखना है। और कुल 4 एल्गोरिथम और 4 एल्गोरिथम लगाते ही आपका जो थर्ड लेयर है वो ईजिली सॉल्व हो जाएगा। और इसमें सबसे पहले हमारा मकसद होता है प्लस बनाना। तो प्लस हम लोग कैसे बनाएंगे, जैसे आपको इसमें तीन केस मिल सकते हैं। 3 केस मिलेंगे और आपका जो प्लस है वो ईजिली बन जाएगा। बस आपको एक ही एल्गोरिथम लगाना है और हमारा प्लस बन जाएगा। सबसे पहले आप लोगों को एक केस इस तरह मिल सकता है कि आपका डॉट हो। अगर आपका डॉट मिले तो सिंपली आप लोग ऊपर जो एल्गोरिथम दिखाई दे रहा है सिंपली आप लोग लगा देंगे। मैं दिखा देता हूँ कि आपको कौन कौन सा केस मिल सकता है। आपको फर्स्ट केस मिल सकता है। इन चारों को पीसेस को हम लोग को इग्नोर कर देना है। बस हम लोगों को सेंटर पीस पे ध्यान देना है और एच पीस पे ध्यान देना है। इस कॉर्नर पीस को हम लोगों को इग्नोर कर देना है। तो सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे, इसको मैं साइड में कर देता हूँ। सबसे पहले हम इसको एफ कर देंगे, फिर आर प्राइम यू प्राइम और लास्ट में एफ प्राइम कर देंगे। और हम लोग देख लीजिए हम लोग का एक एल शेप मिला है। हम लोग सेकेंड केस पर आ चुके हैं। आपको एल शेप मिल रहा है तो हम लोग का होल्डिंग पोजीशन यही रखना है कि अगर आप मान लीजिए इधर कहीं भी हो तो हम लोगों को लाकर इस तरह कर देना है कि हम लोग को इस वाले एच पीस को हम लोग को राइट में रखना है और इसको सामने रखना है और ए वाला एल्गोरिथम लगा देना है। हम लोग सबसे पहले स्मॉल एफ करेंगे, फिर आर प्राइम यू प्राइम और स्मॉल एफ प्राइम और हम लोग का प्लस ईजिली बन गया। तो आप इस तरह प्लस को ईजिली बना सकते हैं। यदि आपको इस तरह का केस मिलता है कि एक सीधी लाइन प्राप्त हो, अगर यहाँ पर कोई भी हम लोग का येलो वाला पीस हो तो उसको हम लोग को इग्नोर कर देना है। एक सीधी लाइन प्राप्त हो तो हम लोग क्या करेंगे, बस हम लोग यही वाला फार्मूला लगा देंगे, एफ आर प्राइम यू प्राइम एफ प्राइम और हम लोग का प्लस ईजिली बन जाएगा। अब इसके बाद हम लोग क्या करेंगे, इसको मैं किनारे कर देता हूँ। अब इसके बाद हम लोग देखेंगे कि जो अब हम लोग क्या करेंगे, इसके एज पीस को इसके सेंटर पीस से मैच कर देंगे। जैसे येलो के सेंटर पीस हम लोग मैच करेंगे, देखिए येलो के सेंटर पीस से मैच हो गया। और हम लोग देखेंगे कि कौन कौन सा एज पीस अपने सेंटर पीस से मैच है। देखिए ए भी अपने सेंटर पीस से मैच है, ए भी अपने सेंटर पीस से मैच है, लेकिन इन दोनों ने अपनी जगह बदल ली है। इस वाले पीस को यहाँ पर होना चाहिए और इस वाले पीस को यहाँ पर होना चाहिए। तो इसमें आपको कुल 2 केस मिल सकते हैं, या तो इन दोनों ने अपनी जगह बदलना है या तो इसको और इसको अपना जगह बदलना हो। तो इसमें हम लोग को 2 केस मिलेंगे। इन दोनों ने अपनी जगह बदलने हैं तो हम लोग क्या करेंगे, बस ऊपर जो एल्गोरिथम दिखाई दे रहा है बस हम लोगों को वही लगा देना है। RU2 हम लोग को ध्यान रखना है कि जो जगह बदलना है उसको हम लोग को राइट में रखना है और एक को हम लोग को फ्रंट पर रखना है और इन दोनों को इस तरह रखना है। मान लीजिए इस वाले पीस को यहाँ पर आना और इस वाले पीस को यहाँ पर जाना है तो हम लोग को होल्डिंग पोजीशन इस तरह रहेगा। और जो ऊपर एल्गोरिथम दिखाई दे रहा है सिंपली हम लोगों को लगा देंगे RU2 आर प्राइम फिर यू प्राइम फिर आर हम लोग का यू प्राइम और लास्ट में हम लोगों को आर प्राइम कर देना है। और उसके बाद हम लोग इसको घुमाकर मैच करना है। देखिए रेड अपने सेंटर पीस से मैच हो गया, येलो भी अपने सेंटर पीस से मैच हो गया, ऑरेंज भी अपने सेंटर पीस से मैच हो गया और ग्रीन भी अपने सेंटर पीस से मैच हो गया। यदि आपको इस तरह का केस ना मिले, इसमें कुल 2 केस है, मैं आप सेकेंड केस बता देता हूँ। यदि आपको सेकेंड केस इस तरह मिले कि जो आपका जो बना हुआ पीस हो वो आपके फ्रंट पर हो और एक हम लोग के बैक में हो और इस वाले पीस को इधर जाना है और इस वाले पीस को इधर आना है, तो हम लोग को होल्डिंग पोजीशन इस तरह रखना है कि जो हम लोग का बना हुआ वो हम लोग को फ्रंट पर हो और एक हम लोग को बैक में रहना चाहिए। और मैंने जो एल्गोरिथम बताया बस हम लोग को वही लगा देना है। हम लोग को बस 4 ही एल्गोरिथम याद करना है। आर है, फिर U2 फिर आर प्राइम यू प्राइम, फिर हम लोग का आर है, फिर यू प्राइम और लास्ट में आर प्राइम। अब देख लीजिए हम लोग
अब देख लीजिए ये दोनों केस दोनों हम लोग का सही हो गया और ये दोनों हम लोग का गलत है। तो मैं ये हम लोग का फर्स्ट केस हम लोग देख ही चुके हैं। इन दोनों को कैसे बदलना है, बस हम लोग को फिर वही एल्गोरिथम लगा देना RU2, फिर हम लोग का R प्राइम U प्राइम, फिर RU प्राइम R प्राइम, और हम लोग का पूरा क्यूब। अब हम लोग को देखिए ये वाला अपने सेंटर पीस से मैच है, ये भी सेंटर पीस से मैच है और ये भी सेंटर पीस से मैच है। अब हम लोग नेक्स्ट स्टेप पर आ चुके हैं। इस स्टेप में हम लोग क्या करना है, हम लोग को देखना है कि ये कॉर्नर कौन सा कॉर्नर पीस सही जगह लगा हुआ है। जैसे ये वाला कॉर्नर पीस है, यहाँ पर हम लोग का येलो है, ब्लू है और रेड है। देखिए हम लोग का रेड है, ग्रीन है और हम लोग का येलो है। तो ये वाला पीस हम लोग को सही जगह नहीं लगा हुआ है और ये भी हम लोग का सही जगह नहीं लगा हुआ है। आप लोग देख लीजिए यहाँ पर है, हम लोग का क्या क्या है, येलो है, ग्रीन है और ऑरेंज है। यहाँ पर हम लोग का ऑरेंज है, येलो है और हम लोग का ब्लू है। तो ये भी हम लोग का सही पोजीशन पर नहीं लगा है। तो कोई भी पीस हम लोग का सही पोजीशन पर नहीं लगा है तो इस केस में हम लोग क्या करें, हम लोग का होल्डिंग पोजीशन किसी भी तरह रह सकता है और हम लोग को सिंपली क्या करना है, यही एल्गोरिथम जो ऊपर दिखाई दे रहा है फिर सिंपली हम लोग को लगा देना है। पहले हम लोग को L प्राइम, फिर U कर देना है, फिर R प्राइम कर देना है, फिर हम लोग को R कर देना है, फिर U प्राइम, फिर L, फिर U, फिर R प्राइम और लास्ट में हम लोग को U प्राइम कर देना है। अब हम लोग चेक करेंगे कि कौन सा पीस हम लोग का सही जगह लग चुका है। तो ये वाला पीस हम लोग का सही जगह नहीं लगा है, ये भी हम लोग का सही जगह नहीं लगा है, ये वाला पीस हम लोग का सही जगह लग चुका है क्योंकि येलो इससे मैच हो जाएगा और ग्रीन इससे मैच हो गया और हम लोग का ऑरेंज इससे मैच हो जाता है। ये वाला पीस हम लोग का सही है और बाकी 3 पीस हम लोग का सही जगह नहीं लगा हुआ। तो फिर से हम लोग जो सही वाला पीस हम लोग उसको हम लोग को राइट में रखेंगे और जो मैंने एल्गोरिथम बताया बस फिर से दोबारा हम लोग को एल्गोरिथम लगा देना है। पहले हम लोग का L प्राइम, फिर U, फिर R, फिर हम लोग का U प्राइम, फिर L, फिर U, फिर R प्राइम, फिर U प्राइम। अब हम लोग चेक करेंगे कौन कौन सा सही हो गया। देखिए हम लोग का पहले से ही सही था, अभी भी हम लोग का देखिए पीस जो है वो सही जगह नहीं लगा हुआ। तो फिर से हम लोग जब तक कि हम लोग का एक कॉर्नर पीस सही तरीके से नहीं लग जाएगा तब तक हम लोग वही एल्गोरिथम लगाएंगे। L प्राइम, फिर U, फिर R, फिर U प्राइम, फिर L, फिर L कर देना है, फिर U, फिर R प्राइम और U प्राइम। अब देखिए अब हम लोग चेक करेंगे, देखिए ये वाला पीस हम लोग का सही जगह लग चुका है। इसमें क्या है, हम लोगों का येलो है, रेड है और ग्रीन है। तो हम लोग का ग्रीन, येलो, रेड, तो ये भी पीस सही जगह लग चुका है और ये भी सही जगह लग चुका है और ये दोनों पहले से ही मैच है। अब हम लोग क्या करेंगे, सिंपली बस एक एल्गोरिथम लगाएंगे और हम लोग कुछ नहीं करेंगे। हम लोग का ये लास्ट स्टेप है। सिंपली हम लोग क्या करेंगे, ऊपर जो एल्गोरिथम दिखा रहा है बस हम लोग को वही लगाना है। जो नहीं बना है उसको बस हम लोग यहाँ पर रखेंगे, R प्राइम, D प्राइम, R D, फिर R प्राइम, D प्राइम, R D, R प्राइम, D प्राइम, R D, R प्राइम, D प्राइम, R D। अब देखिए ऊपर चला गया। अब फिर हम लोग क्या करेंगे, फिर इसको हम लोग यहाँ लाएंगे। हम इस तरह नहीं पकड़ेंगे क्योंकि ये वाला पीस हम लोग का बिगड़ चुका है। अब इसको हम लोग इसको मूव करके यहाँ लाएंगे और फिर दोबारा इसको यदि हम लोग के राइट में हो तो हम लोग को 2 बार लगाना है, R प्राइम, D प्राइम, R D, R प्राइम, D प्राइम, R D और लास्ट में इसको हम लोग अलाइन कर देंगे। देखिए हम लोग का थर्ड लेयर इजीली सॉल्व हो गया। बस इसमें 4 एल्गोरिथम है, 4 एल्गोरिथम लगाएंगे तो आप लोगों का क्यूब इजीली सॉल्व हो जाएगा। आई होप आपको ये वीडियो पसंद आएगा तो लाइक कर दीजिएगा, चैनल पर नया हो तो सब्सक्राइब कर दीजिएगा। फिर मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में।